दोस्तों, मैं आज आपको बताने चला हूं भी बायोटेक्नोलॉजी का क्या इंडिया और अब्रॉड में स्कोप है। थाउजेंड्स ऑफ स्टूडेंट लाइक यू आस्क दिस क्वेश्चन ऑन गूगल एवरी डे, एंड इफ यू आर वन अमंग देम देन यू आर एट राइट प्लेस। मैं आपको बताऊंगा संक्षिप्त में, समराइज फॉर्म में, कि आप सही रास्ता चुनाया आपने या नहीं। जैसे मैं पटियाला को बिलोंग करता हूँ और फिजियोथेरेपी के जैसा ही मैंने बायोटेक का स्कोप इंडिया में सोचा था जब सिक्किम मणिपाल यूनिवर्सिटी का सेंटर मेरे पास था। आजकल तो डिस्टेंस बैन हो गया है, तो वहाँ उस टाइम एमएससी क्लिनिकल रिसर्च जब कोई भी यूनिवर्सिटी नहीं जानती थी, तो वो एक सिक्किम मणिपाल बहुत बड़ा ग्रुप है। बिफोर यू इवन स्टार्ट रीडिंग अबाउट द स्कोप ऑफ बायोटेक इन इंडिया अब्रॉड, हियर इज समथिंग आई वॉन्ट टू टेल यू। माई नेम इज डॉक्टर हरप्रीत सिंह, मैनेजिंग डायरेक्टर ऑफ बाबा दीप सिंह इंडो अमेरिकन इंस्टीट्यूट एट पटियाला सरांद रोड। आई हैव नियर अबाउट 35 ईयर एक्सपीरियंस इन एजुकेशन इंडस्ट्री एंड आई हैड द लार्जेस्ट अलाइड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन हैविंग लिंकेज विद इंटरनेशनल एंड नेशनल ऑर्गेनाइजेशन। आई हैव स्पेंड माई इंटायर लाइफ इन अलाइड हेल्थ एंड अप्लाइड लैंग्वेजेस एंड अप्लाइड साइंसेज सेक्टर, and thus I give you a first hand correct picture of this industry. I am going to write the truth in next few paras and not going to show you very rosy picture unless you are ready to dive deep into the words of biosciences. तो दोस्तों, मैं आपको सबज बाग नहीं दिखा रहा, जब तक कि आप गोता ना खाओ, जब तक तुसी गोता नहीं खांदे अंदर तक जाके निचलियां तहें तक, तो तुहानू पता नहीं लगता बायोटेक इन इंडिया दे अब्रॉड की है। ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ ਟੌਪ 10 ਕੁਐਸਚਨ ਹੈ ਤੁਹਾਡੀ ਕਨਵੀਨੀਅੰਸ ਵਾਸਤੇ। ਫੋਰ ਕਨਵੀਨੀਅੰਸ ਵੀ ਕੈਨ ਡਿਵਾਈਡ ਦਿਸ ਆਰਟੀਕਲ ਇਨਟੂ ਫੋਲੋਇੰਗ ਟੌਪ 10 ਕੁਐਸਚਨ। ਵਾਟ ਇਜ਼ ਦ ਸਕੋਪ ਆਫ ਬਾਇਓਟੈਕਨੋਲੋਜੀ ਆਫਟਰ ਬੀਐਸਸੀ? ਵਾਟ ਇਜ਼ ਦ ਸਕੋਪ ਆਫ ਬਾਇਓਟੈਕਨੀ ਆਫਟਰ ਬੀਟੈਕ? ਵਾਟ ਇਜ਼ ਦ ਸਕੋਪ ਆਫ ਬਾਇਓਟੈਕ ਆਫਟਰ ਐਮਐਸਸੀ? ਵਾਟ ਇਜ਼ ਦ ਸਕੋਪ ਆਫ ਬਾਇਓਟੈਕ ਆਫਟਰ ਐਮਟੈਕ? ਵਾਟ ਇਜ਼ ਦ ਸਕੋਪ ਆਫ ਬਾਇਓਟੈਕਨੋਲੋਜੀ ਆਫਟਰ ਪੀਐਚਡੀ? ਵਾਟ ਇਜ਼ ਦ ਸਕੋਪ ਆਫ ਲਾਈਫ ਸਾਇੰਸਿਸ ਇਨ ਅਕੈਡਮਿਕਸ? ਵਾਟ ਇਜ਼ ਦ ਸਕੋਪ ਆਫ ਬਾਇਓਟੈਕ ਰਿਸਰਚ? ਵਾਟ ਇਜ਼ ਦ ਸਕੋਪ ਆਫ ਬਾਇਓਟੈਕ ਸੇਲਸ? ਵਾਟ ਇਜ਼ ਦ ਸਕੋਪ at the frontiers of biopharma, that is pharmaceutical industry? What is the scope of MBA after biotech degree? Scope after BSc, ab suniye. So if you are one of those satisfied souls looking for a job immediately after BSc in biosciences, then you will end up getting low pay junior level jobs which are not at all advisable for you. Agar aap hand to mouth ho to naturally yahan tak aapko sabr karna padega thode time ke liye. My advice to you would be pursue a master degree in biotech. मगर फिर भी मैं कहना चाहता हूं कि पंजाब में इसका स्कोप बहुत कम है। मगर डरिए मत, कभी भी पेसिमिस्टिक मत होइए। स्कोप आफ्टर बी टेक, गेटिंग एन इंजीनियरिंग डिग्री इन बायोटेक हेल्प यू स्टैंड आउट फ्रॉम द क्राउड ऑफ बीएससी। आप बिल्कुल अलग खड़े हो जाओगे अगर आप बी टेक करते हो, एंड यू आर इक्वलेंट टू एमएससी डिग्री होल्डर फॉर श्योर, बट यू हैव योर इनहेरिटेंट प्रॉब्लम्स। As a B.Tech, B.E. degree holder, you have two options. Go up for a higher tech studies, M.Tech, M.S. or direct Ph.D. Go for MBA and enter the world of business development, marketing, sale. You cannot go for teaching academic job with bachelor degree. Ab bachelor degree karke thoda aap B.Tech karke kisi teaching job mein jaoge academic. Scope after M.Sc. If you are a master degree holder in biosciences, you are eligible for most of the research jobs. But preference is given to the candidate who have qualified any of the national level entrance exams like CSIR, NET, NET, GATE, GATE, DBT, BET, ICMR, JRF, ARS, NET. तो ये कुछ examination है आपको national level के entrance देने होंगे अगर आपके पास master degree biotech है। Go for PhD. You have the following top option जो है, go for PhD, apply for corporate research job and start climbing the corporate ladder. This is tougher than the entrance exam mentioned above. Third, go for teaching academic job, get into marketing and business development, get into MBA, the most unplied degree holder in the country, in our country. So treat with caution. MBA bahut zyada distance mein hoti hai, part time mein hoti hai, regular mein, non attending mein bhi ho rahi hai, private universities ne barmar hai. So ye caution se batate hain. Scope after MTech, the scope in BT sector after an MTech is more or less same as MSc PhD. You get easily absorbed in job which require your specialized skill set, and you can always go for higher studies, sales and BD or teaching as a career. Dosto,
चौथे पॉइंट पे पहुंचा हूं, मेरे पास ऐसे दोस्त हैं मेरे जिन्होंने पीएचडी की हुई है और वो लाख या 1.5 लाख ले रही हैं किसी बहुत बड़े मेडिकल साइंसेस ग्रुप में, अगर सेटिस्फाइड नहीं है क्योंकि लेग पुलिंग है, बॉस उनको उस कदर नहीं रखता, वो सिर्फ उनको स्टेपनी के तौर पे इस्तेमाल करता है इंस्पेक्शन में, और असिस्टेंट रजिस्ट्रार तक बहुत सारी यूनिवर्सिटी के दोस्त हैं मेरे, तो वो भी फ्रस्ट्रेटेड है। क्यों फ्रस्ट्रेटेड है? या तो उन्होंने ये चीज कई नॉलेज नहीं थी, बायोटेक के ग्लैमरस शब्द के वजह से उन्होंने ले ली, और उन्होंने पढ़ा नहीं, सिर्फ पैसे दे के पास हुए, यानी कि नॉन अटेंडिंग डिग्री। स्कोप आफ्टर पीएचडी, इफ यू आर पीएचडी डिग्री देन इट डिपेंड्स अपॉन द फॉलोइंग पैरामीटर। व्हाट वाज योर पीएचडी टॉपिक? हैव यू क्वालिफाइड एनी नेशनल लेवल एग्जाम और नॉट? फ्रॉम हेयर यू डिड योर पीएचडी? कहां से, फ्रॉम वेयर यू डिड योर पीएचडी? व्हाट इज द स्किल सेट यू पोसेस? विल द आरडी कंपनी बी इंटरेस्टेड इन योर रिसर्च वर्क? कैन यूर स्किल सेट बी यूज इन इंडस्ट्री? बहुत पैरामीटर जो है, 2, 3, 4, 6 पैरामीटर पे आप अपने से पूछिए। वट यू कैन डू आफ्टर पी एच डी इन बायोसाइंस? इफ यू हैव द आंसर टू ऑल द क्वेश्चन मेंशन अबव, देन यू हैव ए गुड न्यूज। यस, यू आर एम्प्लॉयबल, बट इट इज अ मैटर ऑफ टाइम वाइल यू गेट यूर जॉब। यू कैन मूव अप टू द लैडर इन द फॉलोइंग डायरेक्शन। रिसर्च साइंटिस्ट बन जाओगे तो कोई भी इन एनी फॉर्चून 500, बायोटेक, फार्मा, FMCG कंपनी में लग जाओगे। पोस्ट डॉक्टर रिसर्चर हो इन इंडिया और अब्रॉड, एकेडमिक असिस्टेंट प्रोफेसर, प्रोफेसर लग जाओगे। सेल्स मार्केटिंग में यू कैन हेड द इंटायर सेल्स एंड मार्केटिंग टीम ऑफ एनी कंपनी इफ यू हैव द राइट IQ एंड माइंडसेट। द स्कोप ऑफ बायोटेक इन एकेडमिक टीचिंग, टीचिंग इज द नॉवलिस्ट ऑफ आवर प्रोफेशन एंड मस्ट बी अंडरटेकन बाय द स्मार्टेस्ट ऑफ सोल्स इन द इंडस्ट्री। इफ यू हैव द राइट अंडरस्टैंडिंग ऑफ द सब्जेक्ट एंड यू थिंक यू कैन इग्नाइट द फ्लेम ऑफ रिसर्च इन योर स्टूडेंट, देन गो फॉर इट, यू विल एक्सेल। अगर आप ये मशाल जला सकते हो अपने स्टूडेंट में, विद्यार्थियों में, अगर आपके अंदर मादा है सनी देओल जैसा, जैसे वो बोलते थे, स्कोप ऑफ बायोटेक रिसर्च, आई एम नॉट गोइंग टू गिव यू एनी शाइनी प्रोमिसेस। यू वांट गेट इनटू रिसर्च जॉब्स, एंटर ओनली आफ्टर योर पीएचडी। इट हैज ह्यूज कॉप विद हाई पेइंग सैलरी, बट योर पीएचडी मस्ट बी इन रेलिवेंट फील्ड एंड योर IQ मस्ट मैच अप विद इंडस्ट्री स्टैंडर्ड। दोस्तों, मेरा दोस्त है डॉक्टर सतपाल वातिश, तो जिन्होंने MSc जूलॉजी के बाद वो जेनेटिक्स की साइड पे गए और आज एथेन डायग्नोस्टिक के टॉप मोस्ट हैं। रीजन क्या था कि उनके पास इंस्ट्रूमेंट बने, रिसर्च बनी और माइंडसेट बना। इंस्ट्रूमेंट थे, इंस्ट्रूमेंट का ये नहीं मतलब कि बायोमेडिकल इंस्ट्रूमेंट, इंस्ट्रूमेंट का मतलब है कि उन्होंने के पास वीपन थे मार्केटिंग का छोड़ के रिसर्च का, और उनके साथ जो इंटरपर्सनल स्किल थी, इंटरपर्सनल स्किल्स उन्होंने कैश करवाई और वो कहां के कहां पहुंच गए। दोस्तों, अगर आप में माइंडसेट है पहली बात, दूसरा आपकी जो पीएचडी है वो रेलिवेंट है बायोटेक के साथ, फिर तो कोई आपको रोक नहीं सकता, सैलाब ही बन के आओगे आप। द स्कोप ऑफ बायोटेक सेल्स एंड बिजनेस मैनेजमेंट इज सिंपली फील्ड, यू आर सिंपल फील्ड है, गुड इन कम्युनिकेशन, हैव एक्सीलेंट अंडरस्टैंडिंग ऑफ कंज्यूमर बिहेवियर एज वेल एज B2B बिजनेस डेवलपमेंट, देन यू कैन नेल दिस। आप थोड़ा मारो, लोहा गरम है। अगेन माई एडवाइज इज टू एंटर दिस ओनली आफ्टर मास्टर डिग्री। आपने बायोटेक सेल्स में तभी जाना है जब आपके हाथ में MSc डिग्री हो। स्कोप इन बायोफार्मा इंडस्ट्री, दिस इज एन एवर ग्रीन इंडस्ट्री, फार्मास्यूटिकल लाइन एवर ग्रीन है। मैं आपको श्योर कहता हूँ कि अगर आपके पास कुछ और नहीं तो आप नेचुरली गेटिंग इन टू क्वालिटी एनालिसिस, QC जॉब्स और F&D जॉब इज वन ऑफ द बेस्ट ऑप्शन यू गेट। फार्मास्यूटिकल कंपनी में आप कि बैकग्राउंड बी फार्मेसी है, MSc बायोटेक की बहुत ऊपर चले गए। द स्कोप ऑफ MBA आफ्टर बायोटेक, यू रियली डू नॉट नीड एन MBA डिग्री आफ्टर मास्टर इन बायोटेक, बायोसाइंस, लाइफ साइंस, आई हैव कवर्ड दिस इन अनदर आर्टिकल, मैंने एक और आर्टिकल में ये चीज लिखा है। दोस्तों, आई होप यू आर क्लियर नाउ अबाउट द स्कोप ऑफ बायोटेक्नोलॉजी इन इंडिया एंड अब्रॉड। हाउएवर, इफ यू हैव स्टिल हैव क्वेश्चन, देन फील फ्री टू कमेंट बिलो इन द कॉलम गिवन बिहाइंड। माय नंबर इज 9872468540। कॉलेज का नाम है बाबा दीप सिंह इंडो अमेरिकन इंस्टीट्यूट ऑफ मेडिको टेक्निकल्स, सरहंद रोड, कमल कॉलोनी, गली नंबर 4, स्ट्रीट नंबर 4, पटियाला, पंजाब। दोस्तों, ये बात याद रखो कि आप BSc बायोटेक नहीं भी हो, MSc बायोटेक कर सकते हो। अगर आप प्लस टू मेडिकल हो, अलाइड हेल्थ साइंसेज में हो, तो आप यूनिवर्सिटी लिबरल है। दोस्तों, ये चीज आपको याद रखनी चाहिए कि आप फार्मा से ओरिएंटेड कोई भी चीज करोगे, फार्मास्यूटिक्स की बहुत ऊपर जाओगे। आप चाहे फूड इंडस्ट्री में चले जाओ,
कहीं भी चले जाओ, फूड इंडस्ट्री, डायरी इंडस्ट्री में चले जाओ, क्लिनिकल रिसर्च में चले जाओ, दवाइयों की क्लिनिकल रिसर्च होती है, जैसे मॉक्सिसिलिन है। मॉक्सिसिलिन किस में है? ऑगमेंटिन में है। सिंपल मॉक्सिसिलिन से हिमोफिलस इन्फ्लुएंजा नहीं मरता, ये क्या करता है, ये मेनिनजाइटिस भी करता है, अपर रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट इन्फेक्शन भी करता है, LRTI भी करता है। तो दोस्तों क्लिनिकल रिसर्च साइंटिस्ट कहाँ से निकलते हैं? बायोटेक के फाउंटेन से ही निकलते हैं, मॉलिकुलर जेनेटिक्स से ही निकलते हैं, नैनो नैनो टेक्नोलॉजी से ही निकलते हैं दोस्तों। तो उन्होंने ऑगमेंटिन लगाई, आज ऑगमेंटिन 625 आम चलती है, जिसके साथ आप देखिएगा, मैं आपको असाइनमेंट देता हूँ, मॉक्सी के साथ एक एंजाइम दिया हुआ है जो कि बीटा लैक्टेमेज को तोड़ देता है दोस्तों। आने वाले टाइम में ऐसी क्लिनिकल रिसर्च, जैसे कि राजस्थान है, राजस्थान जो है वहां स्पाइसेस लोग खाते हैं, फूड कैंसर वहां सबसे ज्यादा है। अब वो केरला में भी लोग खाते हैं, साउथ में भी खाते हैं, मगर फूड कैंसर नहीं है, फूड पाइप की कैंसर। इसका मतलब स्पाइसेस खाना गुनाह नहीं है, मगर उसके साथ एंटीडॉट लेना, जैसे कि फ्री रेडिकल ऑक्सीडेटर जिसको बोलते हैं कोकोनट चटनी, इज वन ऑफ द बेस्ट थिंग एवर। तो जो कोकोनट चटनी है, अगर कोकोनट चटनी के साथ आप स्पाइसेस खाते हैं, तो क्लिनिकल रिसर्च वालों ने फाउंड किया है, ये देखा है कि फूड कैंसर गेट एलिमिनेटेड। इट मीन्स हमारी डाइटरी स्टाइल पे भी 15 किलोमीटर, 25 किलोमीटर पे डाइवर्सिटी है। जैसे कि बहुत सारे साइंटिस्ट, जो मैकेंजी रिपोर्ट पढ़ी है आप जेनेटिक्स की, एमएससी क्लिनिकल रिसर्च जो कि पार्ट है बायोटेक का, उसमें लिखा है WHO में कि सिर्फ इंडिया ही जेनेटिक डाइवर्सिटी, जीन की डाइवर्सिटी के लिए सबसे बढ़िया जगह है। इसके जीनोम पे काम करने के लिए दूर दूर से लोग USA, कनाडा, ऑस्ट्रेलिया में आते हैं। पूरा कनाडा देख लीजिए, पूरा अमेरिका, लेकिन एक किस्म की जीन मैपिंग होगी। मगर इंडिया में आप पंजाब ले लीजिए, 15 किलोमीटर, 16 किलोमीटर, 25 किलोमीटर पे लैंग्वेज बदलती है, कल्चर बदलता है, और नेचुरली जेनेटिक जीनोटाइप बदलता है दोस्तों। जेनेटिक मैपिंग ये बदलने की वजह रिचेस्ट हब है ये इंडिया जो है। अगर क्लिनिकल रिसर्च में अगर बहुत सारे स्टूडेंट आ जाएं, उनको प्लेस किया जाए, तो बायोटेक इज सच ए वास्ट स्काई इन अप्लाइड साइंसेज, यू कैन नॉट इमेजिन। आपको कितना पैसा मिल सकता है मैं फिगर नहीं बताऊंगा दोस्तों। तो दोस्तों अगर आपको कहीं से MSc बायोटेक करनी है, आपने PhD बायोटेक करनी है, या BSc बायोटेक करनी है, तो दोस्तों एक बार मेरे को याद रखना, फोन मारना 9872468540, इसके व्हाट्सएप पे ऐड करो दोस्तों। मैं आपको सब्ज बाग, ग्रीन पास्चर, नहीं, आई एम नॉट शोइंग यू ग्रीन पास्चर ऑफ कैनेडा, आई एम शोइंग यू द रियल ग्रीन पिक्चर हेयर इन पटियाला। तो दोस्तों जो लोग पटियाला नहीं आ सकते 250 किलोमीटर, वो कनाडा, USA 70,000 या 1 लाख किलोमीटर भी क्या जाएंगे। धन्यवाद दोस्तों, वेबसाइट देखना मत भूलिए, www.paramedicalindia.com। ऐसे ही शेयर कीजिए नर्सों के ग्रुप में, BPT के, फिजियोथेरापिस्ट के ग्रुप में, BHMS के ग्रुप में, BMS के, BDS के ग्रुप में, MBBS के ग्रुप में, क्योंकि बहुत सारे बच्चे, जब MBBS वाले स्टूडेंट अब थर्ड ईयर में है, कोई BHMS वाला कहता है सर मैं फिजियोथेरेपी करना चाहता हूँ, इट मीन्स लोगों में अच्छी वीडियोस देखने की एक चाहत है, पैशन है, हिंदी में, पंजाबी में, इंग्लिश में, मगर ऐसा उनको अच्छा मटेरियल नहीं मिलता, सोना नहीं मिलता। मैं उनको समझाता हूँ कि जहां पे हीरे की खान होगी, माइन होगी, वहां पे साथ में कोले की खान भी होती है। अब डिपेंड करता है कि आप कचरा उठाते हो तो क्या उठाते हो, की सर्च की वर्ड सही डालिए और सीधे पहुंच जाइए www.paramedicalindia.com। धन्यवाद दोस्तों।